गाइस आपको एक यूनिक चीज देखा हुआ इस प्लेटिना बाइक में साइलेंसर में एक बासी लगा दिया, देख सकते हो कैसे साउंड निकलेगा। आप एंजॉय करो, रेस दूंगा तो खतरनाक साउंड निकलेगा। ऑन कर दिया, देख सकते हो लगा दिया। कितना ही यूनिक आवाज निकला है इस बासी से, निकल 5-10 रुपए में मिल जाएगा।